इंडिया की ऐसी हैपनिंग डेस्टिनेशन जहां आपको एक तरफ राजस्थान की तरह दिखने वाली भूरी बंजर रेतीला व्यू मिलेगी, एक साइड केरल की हरियाणी देखने को मिलेगी, एक साइड झील तो दूसरी ओर ऊंची पहाड़ियों में ये सुंदर घाटियों में ये सांप जैसे लोग। ऐसा अद्भुत और आकर्षक है लद्दाख। सो गाइस, वेलकम टू लद्दाख, द प्राइड ऑफ इंडिया। Let's see how is the view on terrace. Must be breathtaking. Wow. The whole Nubra Valley is seen. So this hotel is surrounded by mountains. So these are mighty mountains. Like a wall. My routine early morning exercise schedule, I jogged for 5 kilometers in Nubra Valley in Hundar and felt very charged up and saw this morning beautiful fruit seabuck. So all are ready for day 4 trip to Turtuk village, and that's the morning view from our balcony. That's beautiful. The whole sand dunes and mighty mountains of Hundar is visible. Good morning friends, today is our day 4 journey of our Ladakh trip, and today we are going to Hundar to Turtuk. We are going to Turtuk village from Hundar. We yes. stayed at Hundar last night, okay? Yes. It was really very pleasant stay at Himalayan Desert Villa in Hundar. Early morning, we have started for Turtuk village trip. That's a village nearing the LOC Indo-Pakistan border. Like every day, we are witnessing a altogether different beauty of Ladakh, and it's excitingly beautiful every day and every moment. On the way to Turtuk village, we stopped here for a quick photo session. This spot is looking spectacular and absolutely gorgeous. Hundar se Turtuk ki duri hai 85 kilometers, and this is sandwiched between Karakoram and beautiful mighty Himalayas. On the way, this is Changmar village. Changmar village ke paas ye hai checkpost. We have to show our inner line permit to get it stamped for further entry towards Turtuk village. So without inner line permit, you cannot enter beyond. Haan. Iske paas piche Pakistan ka border hai bolte hai. Isi pahad ke piche? Haan, iske piche aur is piche aayega na. अच्छा, इसको लाइन पोस्ट बोलते हैं। लाइन पोस्ट बोलते हैं। तो हम लोग पूरा एलओसी के पास ही हैं। अभी एलओसी के अंदर है। वी आर वेरी क्लोज टू एलओसी एंड जस्ट बिहाइंड दिस ग्रेट वॉल लाइक माउंटेन इज पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर। हियर ऑल्सो शायोक रिवर इज ग्रेसिंग द landscape beauty of Ladakh Valley like we saw while coming to Nubra Valley from Leh. अभी हम पहुंच गए हैं Bogdang village, which is very near to Turtuk village. All these villages form the Indian part of Baltistan where Balti people live. सामने के उस विशाल पर्वत को पाकिस्तान ने कारगिल वार में ऑक्यूपाई कर लिया था, फिर इंडियन आर्मी ने अपना दमखम दिखाते हुए फिर से इस पहाड़ को वापस जीत लिया। इन्हीं पहाड़ों में कारगिल वार एक्चुअली लड़ा गया था, एंड दिस पार्ट ऑफ तुर्तुक इज स्ट्रेटेजिकली वेरी इंपॉर्टेंट, एंड इट्स द गेटवे ऑफ सियाचिन ग्लेशियर एंड द हाईएस्ट बैटलफील्ड इन द वर्ल्ड।
This is a suspension bridge made by Indian Army and Border Road Organization, and at a time only one car can pass. So we waited till the first car pass. These scenic bridges are the lifeline of these border villages. Indian Army and Border Road Organization has done a commendable job connecting these remote villages to the rest of India. We have entered the Baltistan since Turtuk comes under Baltistan province, and Baltistani we are songs. Listening to Baltistani music. It's so soothing to listen to this beautiful music of Baltistan. अभी हम तुर्तुक विलेज में एंटर कर रहे हैं। तुर्तुक विलेज पहले पाकिस्तान के अंडर में था। 1971 वॉर के बाद इंडियन आर्मी ने इसे कैप्चर करके इंडिया में शामिल कर दिया। पहले हम द क्लोजेस्ट विलेज टू द बॉर्डर द थांग विलेज जाएंगे। लौटने के समय फिर हम तुर्तुक विलेज को डिटेल में देखेंगे, घूमेंगे। ये है त्याक्षी विलेज। यहाँ पे वी हैव टू शो अवर इनर लाइन परमिट फॉर फर्दर एंट्री टूवर्ड्स थांग विलेज। इंडियन आर्मी इज सेलिंग दिस एप्रिकॉट फ्रूट विद द ब्रांड नेम सियाचिन फ्रूट प्रिजर्व इन सुगर सिरप विद द हेल्प ऑफ विलेजर्स टू बूस्ट द लोकल इकोनॉमी। द प्राइस इज वेरी रीजनेबल एंड वी हैव टू सपोर्ट देम बाय बाइंग दीज लोकल प्रोडक्ट्स। इनर लाइन परमिट क्लियरेंस के बाद अभी हम क्लोजेस्ट टू द बॉर्डर थांग विलेज जा रहे हैं। द बाल्टिस्तान रीजन ज्योग्राफिकली बिलोंग्स टू पाकिस्तान एक्सेप्ट 5 विलेजेस ऑफ तुर्तुक ब्लॉक विच वर ऑक्यूपाइड बाय इंडिया इन सबसिक्वेंट वॉर्स। दीज 5 विलेजेस आर तुर्तुक, बोगडांग, त्याक्षी, चालुंखा एंड दोथुंग। सुबह से 100 किलोमीटर ट्रैवल करने के बाद हुंडर से अभी हम पहुंच गए हैं थांग। सो दिस इज़ अवर डेस्टिनेशन एंड दिस इज़ द नॉर्दर्न मोस्ट विलेज ऑफ इंडियन टेरिटरी। अभी हम जा रहे हैं इस म्यूजियम में। इस म्यूजियम में देखेंगे यहाँ के कुछ आर्टिफैक्ट्स, यहाँ के कुछ कल्चर, और यहाँ पे एक रेस्टोरेंट भी है विच सर्व्स ऑथेंटिक बाल्टी फूड। जुले कैसे भैया? बस बढ़िया। ये क्या म्यूजियम है सर यहाँ पे? यहाँ पर भैया पुराने जो चीजें हैं, हाँ, जो लद्दाख में पहले जो लोग यूज करते थे। अच्छा, बाल्टिस्तान वाला? नहीं, बल्कि लद्दाख तो एक, मैं आपको बता दूँ, बल्कि और लद्दाख दोनों एक ही नस्ल का है। अच्छा, तो एक्चुअल में बल्कि बल यानी ऊन को कहते हैं। अच्छा, ऊन को कहते हैं बल। अच्छा, तो बल्कि का असली मतलब है ऊन की तरह सॉफ्ट होते हैं। किसी बाहर के किसी ने उनको नाम रखा है, ये लोग सॉफ्ट लोग क्या है ना, अच्छी लोग है, सॉफ्ट है। अच्छा, तो उसके नाम से बल्कि आया है। नमस्ते जी। नमस्ते जी, म्यूजियम दिखाना है। ठीक है जी, देखिए। कहाँ से आप? हम उड़ीसा। अच्छा, वेस्ट बंगाल। हाँ, उसके पास। अच्छा, ठीक है। नमस्ते जी। नमस्ते जी। जी? लॉक है जी। ओ, ये लॉक है। कैसे खुलता है? ऐसे चौखट पे फिक्स करते हैं। दरवाजा खोला, बंद करके इसे बंद करते हैं। अच्छा, ये है पत्थर के तवा है। रोटी सेकने के लिए? हाँ। ये है पत्थर के बर्तन है, ये भी पत्थर के बर्तन, इसमें खाना पकाते थे उस जमाने के लोग जी। ये चिमटा है इसको पकड़ने का। और ये चक्की? हाँ, ये ग्राइंडर। अच्छा। ये है
सीजा, ये राहिल है होली बुक रख के पन्ने का। राहिल क्या है? होली बुक पन्ने का इस पे रख के। अच्छा होली बुक पन्ने। हाँ ये संदूक है लकड़ी। ये तराजू है, इस पे स्केलिंग किया हुआ है। अच्छा देखा ये कैसे काम करता है वो? हर कोई लाइन 250 ग्राम का है। जी ये एक एक लाइन। हाँ जी देखिए 500 ग्राम का है। और ये इस आईवेक्स का सीन है। तो आईवेक्स का सीन। अच्छा अभी भी मिलता है वो आईवेक्स? हाँ जी मेल आईवेक्स ये फीमेल आईवेक्स। वो किस तरफ किस एरिया में मिलता है? ये पहाड़ों पे रहता है। तो बल्तिस्तान का क्या डिफरेंस है लद्दाख से? कुछ क्या खूबी क्या है? कोई डिफरेंस नहीं है। जी हाँ जी जबान थोड़ा अलग अलग है लैंग्वेज, लेकिन ज्यादातर मिलते जुलते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी। थैंक यू सर, आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। शुक्रिया जी। Please do visit this museum. It's so informative and that will boost the economy of these villagers in remotest part of India. Aida angur apra dekhna de ba green angur baba tanbe as you are going to production dekho grapes dekho grapes are bhai ethe dekho ethe ethe bhai sahab namaste। आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद अली। मोहम्मद अली आप इसी फार्म के ओनर हैं? जी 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 जी। बहुत खुश अच्छा लगा, आपने इतना अच्छा मेंटेन किया, इतना सारे पेड़ पौधा लगाया। जी जी। मैडम जी बता रही थी कि आपको राजनाथ सिंह के द्वारा भी एक अवार्ड मिला है। जी जी। जी जी। बहुत अच्छा लगा। जी जी मेरे चैनल का नाम है गोवा अली। गोवा अली, गोवा अली, जी ओ बी ए गोवा एल आई गोवा अली थंग लिखेगा तो आएंगे। तो ये सारे फार्मिंग के बारे में भी मैंने वीडियो डाला। तो आपके कारण ये बॉर्डर विलेज इतना सुंदर लग रहा है। जी जी बस ये शुक्रिया सर, ये आपका दिल खुश है तो समझ लो आपको अच्छा लगा। जी जी सर। अभी हम फार्म हाउस से पूरा बॉर्डर व्यू पॉइंट जा रहे हैं। वी विल बी सीइंग द होल बॉर्डर फ्रॉम हाइट इन क्लियर। बॉर्डर विलेज इधर देखो, डोंकीज डोंकीज देखो, गधे। इन स्पाइट ऑफ बीइंग सो रिमोट विलेज इट इज सो क्लीन एंड लिटर फ्री। यू कैन नॉट यू विल नॉट फाइंड एनी प्लास्टिक हियर। जीरो पॉइंट। सो हम पहुंच गए जीरो पॉइंट। सो दिस इज द एंड ऑफ इंडियन टेरिटरी एंड फ्रॉम हियर द पाकिस्तान बॉर्डर स्टार्ट्स। देर इज अ रेस्टोरेंट वेरी क्लोज टू द इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर एंड लेट्स सी एंड वी विल बी हैविंग लंच हियर। इट्स ऑलरेडी लंच टाइम, लेट्स सी व्हाट्स इन द मेनू। अरे वाह क्या मंगाया संदीप? राजमा चावल मैगी। अरे ठीक है। और चिकन। बॉर्डर में इतने क्लोज खाने का मजा ही अलग है। एंड दिस इज सी बकथ्रोन विच वी हैव सीन इन प्लेंटी इन लद्दाख ले। हाउ इज संदीप टेस्ट? ऑसम जस्ट ग्रेट। मुझे भी दो ना सी बिक सी बक। एंड वी कैन फाइंड हियर ड्राइड एप्रिकॉट एप्पल ऑल लोकल प्रोडक्ट्स। तुम्हारा नाम क्या है? अंसार हुसैन। अंसार हुसैन
एंड वी कैन ट्राई हियर द ट्रेडिशनल बाल्टी ड्रेस ऑन अवेलेबल ऑन रेंट. नाउ वी हैव रीच्ड तुक्तुक विलेज एंड दिस इज हैंगिंग ब्रिज ऑफ तुक्तुक. आई विल शो यू इन डिटेल व्हाट एग्जैक्टली द तुक्तुक विलेज कंसिस्ट ऑफ. चलिए हाँ This is hanging bridge of Tuk-tuk and really it is hanging and I can feel the movement. Wow, the view from the bridge is just breathtaking. This hanging bridge of Tuk-tuk connects two parts of Tuk-tuk village, Yol and Parol, and you can enjoy the gurgling stream of Shayok river. Ab hum village ki taraf jayenge to hame bahut sare apricot based organic shops mil jayenge. Bhai kya kya cheez ka dry fruits hai aapke paas? Mere paas yahan Tuk-tuk ka jo hai na sir, ji pura organic dry fruit hai, bahar ka kuch bhi nahi hai, jo Tuk-tuk ke andar paida hota hai wo sab. Kya kya? ये एप्रिकॉट जूस, ये है वॉलनट, ये है ड्राई एप्रिकॉट, ये एप्रिकॉट का बादाम जी, ये एप्रिकॉट का सीडलेस है, दिस है सर एप्रिकॉट का जाम, ये है एप्रिकॉट का ऑयल जो हमारा जॉइंट पेन वगैरह के लिए बहुत ही अच्छा होता है. तो बेसिकली सब एप्रिकॉट का ही प्रोडक्ट भी है. एप्रिकॉट इज ए very beneficial tree in this ecosystem where every part of it is useful lifting the village economy. ye apricot ka ped hai. this is start of winter not the season, otherwise hame apricot ke phal dekhne ko mil jate. hi jule jule bhaiya, this is how they carry. bye guys. यहाँ बहुत सारे कैफे भी हैं एंड इफ़ यू वांट टू एक्सप्लोर द बाल्टी कल्चर यू कैन विजिट दिस बाल्टी हेरिटेज हाउस एंड म्यूजियम लाइक वी सॉ इन थांग विलेज. अभी हम और गांव के अंदर जाएंगे, देखेंगे हाउ दे लिव एंड हाउ दे मेक हाउसेस हियर. सो दिस इज़ ए ब्यूटिफुल गर्गलिंग माउंटेन स्ट्रीम फ्लोइंग थ्रू द विलेज और यहाँ पे हमें बहुत सुंदर सुंदर फूल देखने को मिले और फ्रॉम हियर द व्यू ऑफ द वैली इज जस्ट सुपर विद दिस ब्यूटीफुल फ्लावर्स. सो नाउ वी हैव कवर्ड द विलेज पार्ट ऑफ तुर्तुक. सो दैट वाज तुर्तुक विलेज ट्रिप एंड नाउ वी विल बी बैक टू हुंडर. Wow, what an off-roading experience. This is just so thrilling. Maja aa gaya. Chota but life-saving bridge is Largyap Bridge built in 1985 which is built across a deep gorge. Aap yahan gaadi se utar kar is scene ka jarur maja le. Lautte samay hum phir se is shandar bridge jiske niche Shayok Nadi करतब करते हुए बह रही थी उसका हम भरपूर आनंद ले रहे थे. वाओ, व्हाट ए बिल्ड बाय दिस ग्रेट इंजीनियर्स. ऑन द वे टू तुर्तुक विलेज फ्रॉम हुंडर जस्ट 2 किलोमीटर्स आफ्टर
Hunder. We will be seeing this Hunder bridge. It's beautiful. And I will be taking you to that bridge. Let's see. So this is the Hunder bridge. So very scenic. Shayok river is flowing with its full pace. Other side is gorgeous hills and valley. Hunder bridge से ऊंचाई में स्थित बहुत सारे बुद्धिस्ट रिलीजियस सिंबल्स को हम देख सकते हैं। अभी हम ऊपर चढ़कर उनकी बारीकियों को देखेंगे। ये हैं स्तूपास और स्मॉल चोटेंस। दे आर वेरी इम्पोर्टेंट रिलीजियस मोनूमेंट्स इन बुद्धिज्म, सिंबोलाइजिंग बुद्धास प्रेजेंस। बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ स्तूपा और चोटेन हैज ए स्क्वेयर फाउंडेशन सिंबोलाइजिंग द अर्थ, ए dome shape symbolizing the presence of water. So these add to the beauty of this Hunder bridge. And very next to Hunder bridge we will find this prayer wheel, and few other temples are also there. Three temples here. One is white and red temples, Skaljank Mani and Maitreya Buddha temple. ये रास्ता रेड एंड वाइट बुद्धिस्ट टेंपल्स की ओर जाती है, और यहाँ से आपको ट्रेकिंग कर ऊपर उस पहाड़ के ऊपर जाना पड़ेगा। रेड टेंपल इज कॉल्ड लखांग मारपो एंड वाइट टेंपल इज कॉल्ड लखांग कारपो। सिंस इट्स वेरी लेट इवनिंग वी कैन नॉट गो क्लाइम टू दिस हाइट एंड इट्स वेरी रिस्की। अभी हम लौट कर नीचे जाएंगे टू सी द ब्यूटी ऑफ शायोक रिवर फ्लोइंग अंडरनीथ द हुंडर ब्रिज। ये मैत्रेय बुद्धा टेम्पल है और यहाँ पे हमेशा लौ जली रहती है। अभी हम जाएंगे टू रिवर साइड विच इज जस्ट नियर बाय, और यहाँ से हुंडर ब्रिज का सीन मस्त लगेगा। सनसेट के टाइम दिस इज नेचर एट इट्स बेस्ट। अगर आप पोएट भी ना हो, आप जरूर एक कविता लिख देंगे प्रकृति के इस अदम्य दृश्य को देखकर। वाव, क्या सीन है। Water is so chilling, so good. So that's the end of beautiful day 4 in Ladakh, the trip to Turtuk and Hunder. Maja aa gaya. So guys, do subscribe my channel Doctor for all exciting vlogs, and tune into the next part of Ladakh series, the trip to Pangyong.